चलतु आज आम बनैबा बरा सहित आलू कसा। प्रति ओडिया संध्या बेलर एक प्रमुख जलखिया होउची बरा सहित आलू कसा। आज आम ओडिशा प्रसिद्ध ढेंकानाल बरा सहित आलू कसा बनैबा। मु आपण मानको गोटे बरा देखौची, देखंतु ए बराटा केते क्रिस्पी हेइची। नमस्कार, मु वर्षा आपण समस्त को स्वागत करुची मो चैनल यमी बाइट विथ बीएस को। बरा बनैयापाई मुझे 2 कप बिरी 1 कप चाउल नहीं जहाँ कि मु राति सारा भेदेवाई रखिदेली। सकाळू चाउल को भल भाव धोई सारापर मु बिरी सहित मिसई नौची। मिसईकी एका सांगरे ग्राइंडिंग करदबा। बिरी चाउल को गोटे ग्राइंडर जार देकी बाटी आनिबा। सेथिरे आमे बिल्कुल पानी दबानी। एक्स्ट्रा पानी दबा द्वारा आणटी पानिया हो जाइपारे। देखंतु मु एबे बाटी नेइची, आपण माने एई भली भाबे बाटी नियंतु। बिरी चाउलर बटा को टिके खदड़ रखिबे जहा द्वारा बरार टेस्ट बढ़िया आसी थाए। सबु बिरी चाउल को बाटी मु गोटे जगह को काढ़ी नेइची। एबे आमे आकु 5-6 मिनिट गोटे डायरेक्शन रे गोलेइबा जहा द्वारा आम बराटा एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनिबो। एबे देखंतु पाखापाखी मु 5-6 मिनिट को भल भाव फेंटी नेइची। ये पूरा हल्का हो जाइए फेंटी फेंटिकी। एबे आमे चारिपटरू पोछि नबा और रेस्ट करिया पई 4-5 घंटा पई कवर करके छाड़ी दबा। आलू कसा बनैयापाई आमे गोटे मसला प्रस्तुत करिबा। जोतपे आमे प्रथमे जीरा नबा 1 चम्मच, 1 चम्मच मीट मसला, 1 चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी गुंड, 1 चम्मच लाल लंका गुंड। सेथिरे आमे 2 चम्मच पानी देकी भल भाबे गोळेई नबा। प्रथमरु ही आमे एई मसलाटा प्रस्तुत करी रखी दबा। 2टी मीडियम साइज रो पियाज को मु चुन चुन करी काटी रखीची। किछि मेथी पत्र नेइची, गोटे छोट इंच अदा नेइची और 3टी सुखिला लंका नेइची। ता सहित 10-12 कोला रसुण नेइची। प्रथमे आमे गोटे छेचा मसला प्रस्तुत करिबा। सेथिरे गोटे अदा और 3टी कंचा लंका को दे प्रथमे छेची नबा जहा द्वारा और रसुण देदेले प्रथम रसुण गोटे चिकिटा अंश पलि आसे जहा द्वारा छेचिबा को सहज हो न थाए। से मु आगे अदा को दे छेची। अदा टिके छेची हो गला परे रसुण को दे गोटे छेचा प्रस्तुत करि नबा। एबे ए छेचा को काढ़ी की गोटे प्लेट रे रखी दबा। कड़ई गरम हो आसिलानी। सेथिरे मु 2-3 चम्मच तेल दे देइची। चीनी अल्प टिके देइची। चीनी ऊपर को रेड हो आसला परे सेथिरे मु जीरा फुटेई नेइची। तापरे काटिकी रखिथिबा पियाज को आमे ऐड करदबा। देखंतु पियाज को मु एठी भाजी नउची। पियाज को आपण माने बेसी लाल करी भाजीबेनी। पियाज एतिकी लाल पड़ी आसिले सेथिरे आमे छेचिकी रखिथिबा अदा और रसुण कंचा लंकार छेचा को ऐड करदबा। देखंतु मु छेचा को ऐड कर देकी ताको भाजी नउची। सेथिरे आमे एबे मेथी पत्र को ऐड करदबा। आपण माने मेथी पत्र को केबे स्किप करिवेनी। कसारे मेथी पत्र टेस्ट बढ़िया आसी थाए। सेथिपई आमे मेथी पत्र को ऐड कर देई ताको मध्यम मसला सहित किछि समय भाजी नबा। देखंतु मोर पियाज और छेचार जो मसलाटा केमती लाल पड़ी आसिलानी। आपण माने एमती ही लाल करी भाजी नियंतु जहा द्वारा तरकारी रे मसलाटा भल भाव में मिसी जिवो। प्रथमरु प्रस्तुत करी रखिथिबा मसला को एबे ऐड कर दबा। सेई ताटिया को धोईकी मु सेथिरे 2-3 चम्मच पानी ऐड कर देइची जहा द्वारा मसलाटी तळे लागिवनी। एबे आमे मसला को भल भाव में गोळेई नबा। स्वाद अनुसार आपण माने लूण को ऐड करि परिबे। मु एठी हाफ चम्मच रु कम लूण नेइची। मसला को आउ थरे भल भाव गोळेई देकी 3-4 मिनिट पई छाड़ी दबा। एबे देखंतु मसला रु तेल छाड़ी आसिलानी। आमे एबे गरम पानी को ऐड कर दबा। मु एठी हाफ ग्लास रु भी कम पानी रा व्यवहार करची। आमे जेहेतु एठी आलू कसा बनौजे सेति पई पानी रा आवश्यकता बेसी नाही। मु अल्प पानी व्यवहार करची। आपण माने कसा जदि बनौचंती आपण सेति पई एतिक ही पानी रा व्यवहार करंतु। पानी भल भाव में फुटी आसिलानी। सेतिरे आमे सिजेकी रखिथिबा आलू को ऐड कर दबा। आलू को ऐड कर सारा परे आमे भल भाव में ताको एपट सेपट करी गोळेई नबा। हाई फ्लेम रे आमे तरकारी की फुटिबा पई छाड़ी दबा। तरकारी फुटी आसला परे आमे स्लो कर 10-15 मिनिट पई छाड़ी दबा। एबे देखंतु आलू कसाटी हमर एकदम रेडी हो गलानी। केते सुंदर देखा जाउची ना। बरा सहित आलू कसार कॉम्बिनेशन ही अलग प्रकार। मोर तो बरा सहित आलू कसा बहुत पसंद। देखंतु हमर एबे आलू कसाटी प्रस्तुत हो जाइची।
पाखापाखि 5 घंटा हेलाणी आम रेस्ट करने छाड़ी देते। एबे देखंतु मु कभर खोलिकी देखौची हमर ए आणटी केते सुंदर भावे फुली जाइची। मु आपण मानकु आणकु गोळेकी देखौची। देखंतु फॉर्मेट केते सुंदर भावे हेइची। आपण माने एही भली भावे करंतु। सुजी रे आवश्यकता भी पड़िबनी। बिना सुजी रे भी बरा पूरा मसमस हबो। सेथिरे हमें हाफ चम्मच जीरा, अल्प किछि भुसरंग पत्र, आंब कसिया अदा, लंका को मु छेची नेइची। मीडियम साइज रो गोटे पियाज को काटी रखिची। आपण मानन पाखरे फ्रेश भुसरंग पत्र थिला आपण माने ऐड करि परिबे। मो पाखरे नथिबारो मो एठी सुखिला भुसरंग पत्र को नेइची, जाको मु आगुरु सुखेकी रखिथिली। आमे एबे आकु सबु ऐड करि दबा बैटर रे। एबे देखंतु मु सबु को ऐड करि दउची। सेथिरे आमे आवश्यक अनुसार लुण दे दबा। मु हाफ चम्मच रु कम लुण देइची। लुण दे सारा पर आम आपको भल भाव गोलई नबा। मु चामच रे भल भाव गोलई हेलानी, जो कि मो हाथ रे भल भाव गोलई नउची। आपण माने आणकु जेते भल भाव गोलईबे सेते बरा मुसमुस हबो आ भितरु नरम हबो, ऊपर मुसमुस हबो। आपण माने चेष्टा करंतु आणकु भल भाव गोलई नवा पई, जा द्वारा कि हमर बराटी भल भाव फुलिबो आ मुसमुस हबो। मु एबे भल भाव गोलई सारे से मु गोटे चुटकी सोढ़ार व्यवहार करची। सोढ़ा को दे आमे भल भाव गोलई नबा। एपटे मु कड़ई रे रिफाइन तेल देकी गरम होगापी छाड़ी देइची। प्रथमे पानी हाथ होइकी तापर बैटर नियंतु। बैटर को भल भाव राउंड करिकिना देखंतु मु जो भली भावे बरार शेप दउची। आपण मानकु जो भली भावे पसंद आपण माने सेही भली देई पारंती। मु मझिरे होल करी नउची। मीडियम हाई फ्लेम रे बरा को पकांतु। एकदम गरम तेल रे पकांतुनु, जहा द्वारा बराटा ऊपर लाल हेइचिबो, भितर कंचा रहिथिबो। मीडियम हाई फ्लेम रे ही बरा छाणंतु। प्रथमे मीडियम हाई फ्लेम रे बरा को पकांतु। बरा सब पकई साइला परे फ्लेम को हाई करंतु। एमती ही आमे सब बरा को पकई नबा। आपण मानक कड़ई रे जेतिकी ही जगह होची आपण माने सेतिकी ही दियंतु। तलपटू लाल ही आसलाणी। एबे आमे बरा को लौटई दबा। एपट सेपट करी दी पट भल भाव लाल हवा पई छाड़ी दबा। एबे देखंतु हमर सब बरा दुई पट साइड लाल पड़ी आसलाणी। एई समय ही आमे सब बरा को काढ़ी नबा। सेम उपाय रे आमे सब बरा को छाणी दबा। देखंतु मो सब बरा को छाणी आनीची। केते सुंदर देखा जाउची ना बरा। देखिबा को जेमिति सुंदर, खाइबारे टेस्ट मध्य सेतेकी सुंदर हेइची बरार। देखंतु मो बरा को गोटे प्लेट को काढ़ी नउची। बरा सहित आलू कसार कॉम्बिनेशन गोटे अलगा प्रकार। आपण माने घरे निश्चिंत थरे ट्राए करंतु। बरा सहित आलू कसार कॉम्बिनेशन बहुत सुंदर लगिव। आपण माने बाहर निश्चिंत खाइथिबे दुकान बाजार रे, किंतु थरे घरे बनेइकी खांतु, जानि परिबे बरा सहित आलू कसार टेस्ट घरे भी दुकान भली टेस्ट आनी परिबे। आपण माने निश्चिंत थरे घरे ट्राए करंतु। देखंतु मु बरा को भांगी किना देखौची। भितरटा केते नरम हेइची, ऊपरटा केते मुसमुस हेइची। आपण माने बरा को देखि जानि परथिबे बराटा केते सुंदर हेइची। मोर ए रेसिपीटी आपण समस्त जदि भल लगी थाए मो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने पे भूलिबेनी। मते कमेंट माध्यम रे निश्चिंत जणाइबे मोर ए रेसिपीटी केमिति हेइची। रहुची, नमस्कार, जय जगन्नाथ।